तो दोस्तों देखते हैं कितने डॉलर की टॉय कार इस टायर को खींचकर $2000 का चैलेंज विन करेगी। मुझे तो लगता है $6000 की टॉय कार इसको खींच लेगी, मगर उसको देखने से पहले ये फोटो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दो। ऐसे वही करेगा जो सच्चा मुसलमान है। मुझे लगता है एंड पर $6000 की टॉय कार इस टायर को खींचकर चैलेंज विन कर लेती है।